हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमरीश तिवारी है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं यूपीएससी लाइफ में। एंड एज यू ऑल माइट बी नोइंग दैट आई एम कंडक्टिंग अ स्पेशल लेक्चर सीरीज ऑन द वेरियस एक्ट्स दैट हैव बीन पास्ड बाय द पार्लियामेंट इन दिस रिसेंटली कंक्लूडेड वेरी सक्सेसफुल एंड वेरी वेरी प्रोडक्टिव बजट सेशन विच एंडेड जस्ट 2 weeks बिफोर। सो नेक्स्ट इन द सीरीज इज आर्बिट्रेशन एंड कंसिलिएशन अमेंडमेंट बिल 2019। The bill which was presented before the Lok Sabha, before the Rajya Sabha, on July 15th, 2019, became a law on August 1st, 2019, when the Lok Sabha passed it finally. It seeks to amend and add on to the regime of the previous Act of 1996. The Arbitration and Conciliation Act, that is the 1996 Act, provided for the provisions to deal with the domestic and international arbitration and defines law for conducting conciliation proceedings. Now, the question which would normally arise with the people who actually do not know what arbitration and conciliation are is that what are arbitration and conciliation? The basic question that would arise. So, definitely the next slide talks about the same in brief. So, aapka dhyan main isse pehle ki main bill pe jaun, main is aur aakarshit karna chahta hun ki arbitration aur conciliation actually mein hai kya? क्योंकि कोर्ट के बारे में हम सब परिचित हैं। एक जज होता है जो कि सरकार द्वारा चयनित होता है, सरकार द्वारा अपॉइंटेड होता है, वो हमारे दोनों पक्षों को सुनता है और अपना डिसीजन देता है और उसमें उसको कुछ लॉज को फॉलो करना पड़ता है, जैसे सिविल प्रोसीजर कोड 1908 और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 फॉर द प्रोसीजर, IPC फॉलो करना पड़ता है और बाकी सब्सटेंटिव लॉज भी इस कंट्री के फॉलो करने पड़ते हैं। सो ये तो हो गया कोर्ट का सिस्टम। नाउ व्हाट इज अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन? अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन इज बेसिकली इट डज नॉट रिप्लेस द कोर्ट सिस्टम, इट डज नॉट से दैट कोर्ट सिस्टम, इट डज नॉट गो अगेंस्ट द कोर्ट सिस्टम, इट जस्ट क्रिएट्स अल्टरनेट मेथड्स टू रिजॉल्व द डिस्प्यूट एमिकेबली एंड स्विफ्टली, मोर एमिकेबली एंड स्विफ्टली, बिकॉज द टू वेरी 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 huge shortcomings that we have seen in the court system of especially this country and often in other countries as well is firstly that the dispute that appears that is fought in the courts between two parties, normally it ends up one party winning over the other. There is a win-win case, there is a winning and losing case, there is no win-win situation in that. So generally the acrimony develops, एक दुश्मनी सी हो जाती है, एक नाखुशी सी हो जाती है दोनों के बीच। और दूसरा ये कि कोर्ट जो होता है वो लॉ फॉलो करने के चक्कर में, बिकॉज इट हैज टू अधियर टू लॉ, इट कैन नॉट गो अगेंस्ट द प्रोसीजरल और सब्सटेंटिव लॉज दैट अप्लाई टू द केस एट हैंड, सो उसको फॉलो करने के चक्कर में और बिकॉज ऑफ द बर्डन एंड लैक ऑफ द नंबर ऑफ जजेस, इंटरेस्टिंगली देर आर ओनली 21,000 जजेस in this country of 1.27 billion people. Let that sink in. Just 21,000 judges, all inclusive, the high court judges, the supreme court judges and all the subordinate court judges of every state, there are just 21,000 judges. So neither the number has been increased exponentially with the rise in the population, and obviously with the rise in the population the dispute would increase, but the government has had this apathy towards not developing judiciary, because judiciary would, I feel that that is the reason ki judiciary unke upar shikanja kasti hai, wo usko aisa dekhte hain ki wo unko khul ke kaam nahi karne deti hai, shayad isliye wo apathy karte hain, par judges ki sankhya nahi badhi, pehla ye reason, aur dusra ye reason ki disputes bahut zyada badhte chale gaye uske mukable, isliye in dono reasons ki wajah se, because of the overburden and lesser number of the judges and the apathy of the government towards judiciary, the judicial system of India, what has happened is that the speedy justice has become a far cry. Thinking of fighting a case before the court, contesting a case before the court and getting it done swiftly and within a set time frame is definitely a dream today. So ab iska ऑल्टरनेट क्या निकाला जाए, तो ऑल्टरनेट निकला ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मेथड्स। अब ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मेथड्स काफ़ी सारे हैं, बट ये एक्ट सिर्फ आर्बिट्रेशन और कंसिलिएशन की बात करता है।
कॉन्सिलेशन एंड आर्बिट्रेशन आर बेसिकली दे बेसिकली इन्वॉल्व पार्टीज टू अ डिस्प्यूट अग्रीइंग टू नॉमिनेट अ पर्सन और अ ग्रुप ऑफ पर्सन टू हियर देम आउट एंड देयर बाय सॉल्व द डिस्प्यूट. नाउ कॉन्सिलिएशन और आर्बिट्रेशन बेसिकली ये है कि दो पार्टीज दे फॉर्म अ कॉन्ट्रेक्चुअल अग्रीमेंट काइंड ऑफ अ थिंग एंड दैट अग्रीमेंट वो अग्री करते हैं एक दूसरे के साथ दैट दे वुड नॉमिनेट अ पर्सन और अ ग्रुप ऑफ पर्सन हु वुड हेयर बोथ देयर साइड्स एंड फाइनली डोल आउट द अवार्ड एंड हिज डिसीजन इन आइदर ऑफ द इन फेवर ऑफ आइदर ऑफ देम और सम अदर कॉम्प्रोमाइजेस दैट कुड बी इंक्लूडेड. तो बेसिकली यहाँ पे एक इनफॉर्मेलिटी है, यहाँ पे कोर्ट के सामने जाके हमें आज एक विटनेस की बहस हो गई, फिर 30 दिन बाद हो रही है, फिर दूसरे विटनेस की 2 महीने बाद हो रही है टेस्टिमनी, फिर पता चला जज का ट्रांसफर हो गया है. नहीं, ऐसा नहीं होता है. आर्बिट्रेशन में आप एक जज को, एक इंसान को, जज नहीं, आई एम सॉरी आई यूज द रॉन्ग वर्ड, एक इंसान को जो दोनों पार्टीज अग्री करें उसको नॉमिनेट किया जाता है और वो दोनों की साइड सुन के अपना डिसीजन देता है और डिस्प्यूट को सॉल्व करने में मदद करता है. इसके कुछ सबसे बड़े एडवांटेजेस है, स्पीडी ट्रायल एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू. सेकेंडली इज कॉन्फिडेंशियलिटी. कोर्ट के सामने जो भी केस जाएगा वो पब्लिक होता है. वेरियस प्रोविजंस ऑफ सिविल प्रोसीजर कोड एंड कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर एंड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया दे हैव ऑलरेडी टोल्ड अस दैट द कोर्ट्स स्पेशली हायर कोर्ट्स स्टार्टिंग फ्रॉम एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज कोर्ट हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट दे आर पब्लिक कोर्ट्स दे आर ओपन फॉर ऑल एंड एनीबडी कैन सीक एनी इंफॉर्मेशन फ्रॉम देम एंड देयर कैन बी नो डिनाइंग. तो एक तरह का जैसे कहते हैं कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन नहीं हो पाएगा, जो कि आर्बिट्रेशन का कॉर्नर स्टोन है, जो कि आर्बिट्रेशन का बहुत बड़ा एडवांटेज है. अगर आपने इंक्लूडेड अपने अपने आर्बिट्रेशन अग्रीमेंट में इंक्लूड कर लिया कि एनफोर्समेंट तक या एनफोर्समेंट के बाद भी डिटेल्स लीक आउट नहीं होंगी, जजमेंट या अवार्ड कॉन्फिडेंशियल रहेगा, तो वो दूसरी पार्टी लीक नहीं कर सकती, वो आप पब्लिक में नहीं डाल सकते और आपका नाम जो कहते हैं ना ख़राब नहीं होगा, या आप अपने डिस्प्यूट्स को अपने ही बीच में सॉल्व करके इशू को रफा दफा कर सकते हैं, पब्लिक का कोई इसमें रोल आएगा ही नहीं. दिस इज द सेकेंड मोस्ट एडवांटेजियस थिंग. एंड तीसरा सबसे बड़ा एडवांटेजियस चीज़ जो आर्बिट्रेशन में है पर कंसिलिएशन में नहीं है. कंसिलिएशन और आर्बिट्रेशन का पहले मैं आपको डिफरेंस बता दूँ, दोनों का बेसिक एक ही है कि किसी को नॉमिनेट करेंगे और वो डिस्प्यूट रिजोल्व करेगा, बट दोनों में एक बहुत बड़ा डिफरेंस ये है कि आर्बिट्रेशन इज मोर ऑफ अ बिट ऑफ अ फॉर्मल थिंग देन कॉन्सिलिएशन. एंड उसके प्रोसीजर में ये डिफरेंस होता है कि आर्बिट्रेशन में पहले एक साइड सुनता है आर्बिट्रेटर और दूसरा साइड सुनता है फिर अपना डिसीजन देता है, जबकि कंसिलिएशन में ऐसा होता है कि पहले वो एक पार्टी को सुनता है अकेले में, सामने नहीं दूसरी पार्टी के, अकेले में सुनता है, फिर दूसरी पार्टी को अकेले में सुनता है, फिर दोनों पार्टीज को साथ में सुनता है और एक विन विन सिचुएशन को खोजता है. वो ये नहीं सोचता कि कौन गलत है कौन सही है, वो एक विन विन सिचुएशन को खोजता है एंड उस पर अराइव होता है. सो अगर मोटा मोटी शब्द में बोले, आर्बिट्रेशन इज काइंड ऑफ एन इनफॉर्मल कोर्ट एंड कंसिलिएशन इज काइंड ऑफ अ फॉर्मलाइज्ड पंचायत. सो ये होता है. तो अब आते हैं फीचर्स ऑफ द बिल पे कि आर्बिट्रेशन और कंसिलिएशन को किस तरह से अमेंड करता है 2019 बिल. लेट्स हैव अ लुक एट इट. द फर्स्ट अमेंडमेंट दैट हैज बीन ब्रॉट इज अबाउट आर्बिट्रेशन काउंसिल ऑफ इंडिया. नाउ टू प्रमोट आर्बिट्रेशन देयर इज द बिल सीक्स टू एस्टैब्लिश एन इंडिपेंडेंट बॉडी कॉल्ड आर्बिट्रेशन काउंसिल ऑफ इंडिया फॉर द प्रमोशन ऑफ आर्बिट्रेशन एज आई हैव सेड मीडिएशन कंसिलिएशन एंड अदर ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेड्रेसल मैकेनिज्म्स दैट इज ADR को प्रमोट करने के लिए यह आर्बिट्रेशन काउंसिल ऑफ इंडिया बनाया जाएगा. इट्स फंक्शंस इंक्लूड फर्स्ट फ्रेमिंग पॉलिसीज फॉर ग्रेडिंग आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशंस एंड एक्रेडिटिंग आर्बिट्रेटर्स, सेकेंड मेकिंग पॉलिसीज फॉर एस्टैब्लिशमेंट ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस ऑफ यूनिफॉर्म प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स फॉर ऑल ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेड्रेसल मैटर्स. पॉलिसीज का रिकमेंडेशन करेगा जो कि आर्बिट्रेशन को एक यूनिफॉर्मिटी देगा. थर्ड मेंटेनिंग अ डिपॉजिटरी ऑफ आर्बिट्रल अवार्ड्स और जजमेंट्स दैट हैव बीन मेड इन इंडिया एंड अब्रॉड, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है
देखिए क्या होता है कि जब आप एक केस लड़ते हैं तो आप पुराने केसेस को जो वैसे ही फैक्ट्स पे उसी लाइंस पे उसी डिस्प्यूट काइंड ऑफ सिमिलर डिस्प्यूट के साथ डिसाइड हो चुके हैं, आप उनको एक बार देखते हैं और जो आपके फेवर में होता है आप उसको अपने फेवर में यूज करते हैं, अपने स्टैंड के फेवर में। अगर आप पिटिशनर हैं तो पिटिशनर की तरफ से, अगर आप रेस्पॉन्डेंट हैं तो रेस्पॉन्डेंट की तरफ से। पर आर्बिट्रेशन में जैसा मैंने कहा पिछली स्लाइड में दैट देर इज अ प्रोविजन फॉर कॉन्फिडेंशियलिटी, इट इज वन ऑफ द एडेड एडवांटेजेस दैट यू गेट व्हेन यू चूज आर्बिट्रेशन फॉर योर डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। उस कॉन्फिडेंशियलिटी की वजह से जनरली लॉयर्स को और आर्बिट्रेटर्स को भी जजमेंट्स पूरे के पूरे मिल नहीं पाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे तीसरा फंक्शन आर्बिट्रेशन काउंसिल ऑफ इंडिया का यही है, टू मेंटेन अ डिपॉजिटरी ऑफ आर्बिट्रल अवार्ड्स और जजमेंट्स मेड इन इंडिया एंड अब्रॉड। नाउ टॉकिंग अबाउट द कंपोजिशन ऑफ एसीआई, द कंपोजिशन ऑफ एसीआई इज एज फॉलोज। द एसीआई विल कंसिस्ट ऑफ अ चेयरपर्सन हु इज आइदर अ जज ऑफ अ सुप्रीम कोर्ट, जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, और अ जज ऑफ अ हाई कोर्ट, और अ चीफ जस्टिस ऑफ अ हाई कोर्ट, और एन एमिनेंट पर्सन विद एक्सपर्ट नॉलेज इन द कंडक्ट ऑफ आर्बिट्रेशन। अदर मेंबर्स विल इंक्लूड एन एमिनेंट आर्बिट्रेशन प्रैक्टिशनर, एन एकेडमिशियन विद एक्सपीरियंस इन आर्बिट्रेशन, एंड गवर्नमेंट अपॉइंटीज एज वेल। तो एक चेयरपर्सन होगा जो कि चार लोगों में से हो सकता है, सुप्रीम कोर्ट के जज, हाई कोर्ट के जज, चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट और एमिनेंट पर्सन हु हैज एन एक्सपर्ट नॉलेज इन आर्बिट्रेशन, इनमें से कोई एक चेयरपर्सन बनेगा। और बाकी मेंबर्स भी मैंने बता दिए हैं वो उनमें से लिए जाएंगे, गवर्नमेंट अपॉइंटीज में से, आर्बिट्रेशन प्रैक्टिशनर में से, या कोई एकेडमिशियन में से। नाउ कमिंग टू हाउ इट अमेंड्स, ये तो हो गई नई बातें। एसीआई एस्टेब्लिश करना एक नई चीज है, पुरानी चीज को अमेंड नहीं किया, एक नई चीज लेके आया है। पर एक्ट के 1996 एक्ट के भी कुछ चीजों को अमेंड यहाँ पे ये अमेंडमेंट बिल करता है। द फर्स्ट अमेंडमेंट दैट इट डज इज अबाउट अपॉइंटमेंट ऑफ आर्बिट्रेटर्स इन केस ऑफ एनी डिसएग्रीमेंट। मैंने कहा ना दोनों पार्टीज अग्री करेंगी तभी किसी को नॉमिनेट होगा। तो अगर कभी अग्रीमेंट नहीं हो पाता था सो पुराना वाला एक्ट क्या बोलता था, पुराने वाले एक्ट ने सेक्शन 11(6) में, सेक्शन 11 सबसेक्शन 6 में ये प्रावधान दिया था, ये प्रोविजन दिया था दैट इन केस ऑफ डिसएग्रीमेंट ऑन एन अपॉइंटमेंट द पार्टीज कुड रिक्वेस्ट द चीफ जस्टिस ऑफ द कंसर्न्ड हाई कोर्ट और द चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया और एनी पर्सन और इंस्टीट्यूशन डेजिग्नेटेड बाय सच कोर्ट टू अपॉइंट एन आर्बिट्रेटर। अगर डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन होगा तो चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट, जहां पे आपने तय किया है कि आप आर्बिट्रेशन करेंगे, वो हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस 11(6) के अंडर में आप अप्रोच कर सकते हैं फॉर हिम टू अपॉइंट एन आर्बिट्रेटर अगर आप अग्री नहीं कर पा रहे हैं। वहीं अगर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन है दो कंपनीज के बीच में, एक बाहर की कंपनी एक इंडिया की कंपनी है, तब आप चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, और सीट इंडिया है, यहां इंडिया में आर्बिट्रेशन हो रहा है दोनों के डिस्प्यूट को रिजोल्व करने के लिए, तो अगर आपका डिसएग्रीमेंट होता है तो आप चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को रिक्वेस्ट कर सकते हो 11(6) के अंडर में, एंड ही वुड मेक द अपॉइंटमेंट इन केस ऑफ द डिसएग्रीमेंट। ये प्रावधान पुराने एक्ट में था। बट व्हाट द न्यू बिल डज, द न्यू बिल, अंडर द न्यू बिल द सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट्स मे नाउ डेजिग्नेट एन आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशन विच पार्टीज कैन अप्रोच फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ आर्बिट्रेटर्स फॉर इंटरनेशनल कॉमर्शियल आर्बिट्रेशन। अपॉइंटमेंट्स विल बी मेड बाय द इंस्टीट्यूशन डेजिग्नेटेड बाय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट। फॉर डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन अपॉइंटमेंट्स विल बी मेड बाय इंस्टीट्यूशन डेजिग्नेटेड बाय द कंसर्न्ड हाई कोर्ट। ओके, सो ये डिफरेंसेस हैं। एंड वन मोर थिंग इज देयर दैट एन एप्लीकेशन इन केस ऑफ डिसएग्रीमेंट, एन एप्लीकेशन फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ एन आर्बिट्रेटर इज रिक्वायर्ड टू बी डिस्पोज्ड ऑफ विद इन 30 डेज बाय आइदर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट एज द केस मे बी। पर यहाँ पे आप सभी के, कुछ लोगों के मन में ये आया होगा कि वॉट इज इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन, वॉट इज डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन। तो देखिए, अगर टाटा और अंबानी के बीच में कोई डिस्प्यूट होता है मान लीजिए, तो वो हो जाएगा डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन, मोटा मोटी सेंस में समझिए। बाकी लॉ के हिसाब से तो वो थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड है, पर मोटा मोटी सेंस में ये है कि अगर अंबानी और अडानी या अंबानी और टाटा के बीच में कोई झगड़ा होगा, कोई डिस्प्यूट होगा, देन दैट इज इफ इफ दैट इज रिजॉल्व बाय आर्बिट्रेशन एंड द लॉ दैट दे चूज टू अप्लाई इज इंडियन,
तब वो एक डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन हो जाएगा। पर अगर अंबानी और यूएसए की एक बहुत बड़ी कंपनी है जनरल इलेक्ट्रिक, उसके बीच में कोई डिस्प्यूट होगा और लॉ, मान लीजिए लॉ लिया गया है इंडिया का, पर वो फिर भी चूंकि दोनों दो अलग अलग देशों की कंट्रीज हैं, एक यूएस की कंपनी है और एक इंडिया की कंपनी है, तो उसको इंटरनेशनल कॉमर्शियल आर्बिट्रेशन कहा जाएगा। इससे और इसमें यही है कि इंटरनेशनल कॉमर्शियल आर्बिट्रेशन में सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस करता था और करेगा अभी भी, आर्बिट्रल आर्बिट्रल इंस्टीट्यूट को रेफर करके। और जब डोमेस्टिक आर्बिट्रेशन होगा तो जिस स्टेट में आप कर रहे हैं, मान लीजिए बॉम्बे में कर रहे हैं, तो बॉम्बे हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस आर्बिट्रल इंस्टीट्यूट को रेफर करेगा और वो आर्बिट्रेटर अपॉइंट करेंगे आपके लिए। आर्बिट्रल इंस्टीट्यूट भी मैं बता दूं क्या होते हैं, द आर्बिट्रल इंस्टीट्यूट्स आर बेसिकली द ऑर्गेनाइजेशंस दैट हैव बीन एस्टैब्लिश्ड इन वेरियस डिस्ट्रिक्ट्स। लाइक चेन्नई में एक इंस्टीट्यूट है आर्बिट्रेशन का, मुंबई में एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट खोला है, दिल्ली में अभी खोला है, दिल्ली का बिल भी अभी पास हुआ है जिसको मैं आगे आप लोगों के सामने जिस पे लेसन लेके आ रहा हूँ। तो ये वेरियस इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पे आर्बिट्रेशन की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। जैसे कोर्ट के लिए एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बनाना पड़ता है ना, वैसे ही आर्बिट्रेशन कंडक्ट करने के लिए आर्बिट्रल इंस्टीट्यूट्स बनाने पड़ते हैं, और उन आर्बिट्रल इंस्टीट्यूशंस को ही यहाँ पे रेफर किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट रेफर करेंगे टू अपॉइंट द आर्बिट्रेटर। ठीक है, नाउ अब ये दो सबसे बड़ी बातें हो गई। नाउ कमिंग टू द नॉट सो इम्पॉर्टेंट अमेंडमेंट्स बट समथिंग विच हैज़ टू बी केप्ट इन माइंड, द थर्ड वन इज रिलैक्सेशन ऑफ टाइम लिमिट्स। अंडर द प्रीवियस एक्ट आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल्स आर रिक्वायर्ड टू मेक देयर अवार्ड विद इन अ पीरियड ऑफ 12 मंथ्स फॉर ऑल आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स। द बिल सीक्स टू रिमूव दिस रेस्ट्रिक्शन फॉर इंटरनेशनल कॉमर्शियल आर्बिट्रेशंस। डोमेस्टिक में याद रखिएगा अभी भी 12 महीने के पीरियड को ही माना जाएगा, पर इंटरनेशनल कॉमर्शियल आर्बिट्रेशन की जहां तक बात है, द बिल हैज सॉट टू रिमूव दिस टाइम रेस्ट्रिक्शन ऑफ 12 मंथ्स। ऑल्दो इट एडवाइसेज द ट्राइब्यूनल टू एंडेवर टू डिस्पोज ऑफ द इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन विद इन 12 मंथ्स, पर मैंडेटरी नहीं करता है, जबकि डोमेस्टिक के लिए वो अभी भी मैंडेटरी है। नेक्स्ट पॉइंट इज अबाउट द कंप्लीशन ऑफ रिटन सबमिशंस। करेंटली एज इन बैक देन इन द प्रीवियस एक्ट, इन द प्रीवियस रेजीम, देर इज नो टाइम लिमिट, देर वॉज नो टाइम लिमिट टू फाइल रिटन सबमिशंस बिफोर आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल। रिटन सबमिशन रिटन मेमो होता है, पिटिशन होती है डिफेंस के साइड से। जैसे मान लीजिए जो क्लेमेंट है, जो क्लेम करता है, जो शिकायत लेके गया है वादी, वो उसको लिखना होता है प्लेंट, ठीक है, उसको लिखना होता है स्टेटमेंट ऑफ क्लेम। ठीक है, फिर उस स्टेटमेंट ऑफ क्लेम का जिसमें वो अपनी बातें कहेगा, उस स्टेटमेंट ऑफ क्लेम को रिप्लाई करते हुए जो स्टेटमेंट डिफेंस लिखता है उसको कहते हैं रिटन सबमिशन। नाउ द पहले जब होता था, पहले जो यहाँ पे पॉइंट मैं बताने जा रहा हूँ, पहले इस पे कोई टाइम लिमिट नहीं होती थी। द बिल रिक्वायर्स दैट द रिटन क्लेम एंड द डिफेंस टू द क्लेम इन आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग शुड बी कंप्लीटेड विद इन 6 मंथ्स, विद इन 6 मंथ्स ऑफ द अपॉइंटमेंट ऑफ द आर्बिट्रेटर्स। द लास्ट पॉइंट इज अबाउट द कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ द प्रोसीडिंग्स। द बिल प्रोवाइड्स दैट ऑल द डिटेल्स ऑफ द आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स विल बी केप्ट कॉन्फिडेंशियल एक्सेप्ट फॉर द डिटेल्स ऑफ द आर्बिट्रल अवार्ड इन सर्टेन सर्कमस्टांसेस। डिस्क्लोजर ऑफ आर्बिट्रल अवार्ड विल ओनली बी मेड वेयर इट इज नेसेसरी फॉर इम्प्लीमेंटिंग और एनफोर्सिंग द अवार्ड। तो कोई भी अवार्ड अगर एनफोर्स या इम्प्लीमेंट करने के लिए उसको पब्लिक करना जरूरी है, ठीक है, मान लीजिए कोई ऐसा डिस्प्यूट होगा दो कंपनीज के बीच में कि उसको पब्लिक करना जरूरी होगा फॉर इट्स इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है, तो वहां पे दे वुड नॉट केयर अबाउट द कॉन्फिडेंशियलिटी एंड दैट इज द ओनली एक्सेप्शन। अदरवाइज द बिल प्रोवाइड्स दैट ऑल द डिटेल्स ऑफ आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स वट एवर विल बी केप्ट कॉन्फिडेंशियल। ठीक है, एंड दिस वॉज ऑल फ्रॉम माई साइड, थैंक यू सो मच फॉर योर अटेंशन, ऑल द बेस्ट टू एवरी एस्पायरेंट आउट देयर। एंड दिस वीडियो दैट आई हैव मेड, दिस करेंट वीडियो ऑन आर्बिट्रेशन एंड कंसिलिएशन एक्ट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दोज हु हैव लॉ एज देयर ऑप्शनल्स। सो वो स्पेशली इसको और ध्यान से सुने, एक बार नहीं दो बार सुने, और कोई भी डाउट हो स्पेशली लॉ ऑप्शनल वालों को, तो वो कमेंट में मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं एंड आई विल पर्सनली आंसर टू ईच एंड एवरी वन। थैंक यू सो मच, आई विल टेक योर लीव, बाय बाय।